तरफ ट्रांसफ़र करना। और ये इतनी बारीक होती है, इतनी पतली होती है, जिसके बारे में अक्सर हमने छोटे होते सुना है कि अगर कान के अंदर कोई की या पिन वग़ैरह साफ़ करने के लिए यूज़ किया जाए, तो हो सकता है हमारे कान का पर्दा फट जाए। और ये कान का जो पर्दा होता है, इसको एयर ड्रम ही कहा जाता है। अगर कान पर ज़ोर से थप्पड़ भी लग जाए, तो ये कान के पर्दे के फटने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। जब ईयरफ़ोन हम कान के अंदर लगाते हैं, तो उससे जितनी भी हाई फ्रीक्वेंसी साउंड्स निकलती हैं, वो इस एयर ड्रम से टकराती हैं। एयर ड्रम टकराने के बाद इसको वाइब्रेट करती हैं और इसके साथ अगला हिस्सा होता है 3 हड्डियों का, यानी कि इसके आगे 3 हड्डियाँ मौजूद होती हैं, जो इससे वाइब्रेट होने के बाद उस साउंड्स को नेक्स्ट हिस्से तक मुंतकिल करते हैं। इससे जो नेक्स्ट हिस्सा होता है, इसको काकलिया कहते हैं। काकलिया एक पूरा फ्लूइड से भरा हुआ हिस्सा होता है और फ्लूइड के साथ जब ये 3